हे गाइस, गुड मॉर्निंग। दिस इज़ भरत एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। आज मैं आपको अपना ब्रांड न्यू कैनन EOS RP अनबॉक्स करके बताने वाला हूँ, जो मैंने कल ही लिया है एंड आई एम वेरी एक्साइटेड टू अनबॉक्स इट। सो शुरू करते हैं। सो फर्स्ट ऑफ ऑल, अगर बॉक्स को बाहर से देखें तो ये जो R का लोगो है ये बहुत अच्छा लगता है देखने में। ये जो यहाँ पे कैनन RP लिखा है ये भी बहुत अच्छा लगता है देखने में। पूरा ब्लैक बॉक्स बहुत अच्छा लग रहा है देखने में। फिर जब अपन इसको खोलेंगे तो सबसे पहले एज़ यूजुअल आपको ये पेपर वर्क मिलेगा, वारंटी कार्ड, यूज़र मैनुअल, ये सब आपको मिलेगा। और उसके बाद में फिर आपको ये चार्जर मिल जाएगा। ऐसा इसका चार्जर है, ये बैटरी है, LPE17 बैटरी, और ये कॉर्ड, AC मतलब AC अडाप्टर कॉर्ड। और अगर अपन बॉक्स के अंदर देखें तो द कैमरा इटसेल्फ, द EOS RP, और ये आपको मिलता है अपना स्ट्रैप, कैमरा स्ट्रैप जिस पे RP लिखा है, विच इज रियली कूल। सो गाइस, दिस इज द मेन थिंग, द कैमरा। कितना प्यारा दिख रहा है। और मुझे तो खुशी ज़्यादा इसलिए भी है क्योंकि मेरा लाइफ का फर्स्ट कैमरा है, एंड दैट टू अ मिररलेस कैमरा। सो गाइस, आपको इसके बारे में बताता हूँ। ये कैनन की तरफ से एकदम नया कैमरा है जो न्यूली लॉन्च्ड है। Feb 2019 में लॉन्च हुआ है ये कैमरा, और ये फुल फ्रेम मिररलेस कैमरा है कैनन की तरफ से, और 26.2 मेगापिक्सल है। ये इसका इलेक्ट्रॉनिक व्यू फाइंडर है, फुली आर्टिकुलेटेड स्क्रीन है इसकी। बॉडी अच्छा फील दे रही है। इसके जो ग्रिप है, इसकी जो ग्रिप है काफ़ी अच्छी है। मेरे हाथ में बहुत अच्छे से आ रहा है ये कैमरा। प्लस इस कैमरे में HDMI पोर्ट है, USB है, माइक है, हेडफोन जैक है। इस कैमरा में एक चीज़ नहीं है, वो है इसका फ्लैश। इस कैमरा में फ्लैश नहीं है। सो इस कैमरे के लिए मैंने अलग से एक ये फ्लैश को परचेज़ किया है। सो इसकी अनबॉक्सिंग मैं आपको बाद में दिखाऊंगा। बट दिस इज़ माई EOS RP, सॉरी। और ये इसका सेंसर, सो दिस इज द EOS RP। और इसमें जहाँ से बैटरी डलती है वो यहाँ पे है। इसका मेमोरी कार्ड स्लॉट भी यहीं पर है। ये ऐसा खुल जाता है। तो यहाँ पे बैटरी, यहाँ पे मेमोरी कार्ड स्लॉट। 3 इंच की स्क्रीन है, टच स्क्रीन है, और यूज़र इंटरफेस बहुत अच्छा कर दिया कैनन ने। और इस कैमरा के अंदर कैनन का लेटेस्ट डिजिट 8 प्रोसेसर है जो काफ़ी क्रिस्प क्लियर फ़ोटोज़ क्लिक करता है। काफ़ी अच्छी प्रोसेसिंग है, यूज़र इंटरफेस बहुत अच्छा है। सो दिस इज़ द न्यू EOS RP।